ये बुलेट बारिश का मौसम है, बुलेट को ध्यान कैसे रखें? अच्छा बेटा, मैं तुम्हें जल्दी से बताऊंगा, 1 मिनट में बताऊंगा कि बुलेट का ध्यान कैसे रखते हैं। देखो बेटा, ये चेन होती है, सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है, इसको ल्यूब्रिकेशन एंड वॉश करेंगे। सारे जो पार्ट है मेटल जहाँ पे नट्स हैं उनको आप ग्रीसिंग करके और रस्ट रिमूवर का स्प्रे करेंगे। ये जितने इलेक्ट्रिकल पार्ट हैं, बटन्स हैं, उसके अंदर WD-40 डालेंगे, इग्निशन की में WD-40 डालेंगे। इसको हमेशा सेंटर स्टैंड पे खड़ा करेंगे और इसको जितना हो सके जब आप चलाएंगे तो नॉर्मल है पानी गिरना बाइक के ऊपर, बाद में आप इसको जल्दी से ड्राई करेंगे और इसको शेड में ही पार्क करेंगे। तो मेरे ख्याल से मैंने समझा दिया। और एक बार ध्यान रखना बेटा, बुलेट चलाओ 18 साल के बाद चलाओ, हेलमेट पहन के चलाओ, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो व्यूअर्स मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए।